गाइस और यूट्यूब टीवी विद यू सैयद खान अब्बास। इस वक्त आप देख रहे हैं कि कल की बारिश की वजह से गंदम जो है वो काफ़ी नीचे लग गई है। ये देख सकते हैं ज़्यादातर लोगों की गंदम जो है ये इस तरह, ये देखिए कल की आंधी और तूफ़ान की वजह से, आंधी और तूफ़ान की वजह से बारिशें लगातार हो रही हैं, उसकी वजह से ये देखो पूरी गंदम जो है वो नीचे गिर गई है। इस तरह हम आपको दिखाएंगे आगे। देखो कुछ गंदम है जो सिर्फ खड़ी हैं और ज़्यादातर जो है वो लेट गई हैं। ये इस तरफ आप देख सकते हैं, ये इधर भी ये लेटी हुई है गंदम।